मेरा नाम यशवीर कटारा है, मेरे साथी शशांक मिश्रा जी। हम लोग न्यू हॉलैंड ट्रैक्टर कंपनी से आए हैं और यहाँ पे हम लोग इसलिए आए हैं क्योंकि इस GN-ITI में जो ITI के स्टूडेंट्स हैं, पास आउट और अपियरिंग, उनसे एक अच्छा और अनुभवी टैलेंट को सिलेक्ट करने के लिए आए हैं। हमारी कंपनी ट्रैक्टर मैन्युफैक्चरिंग कंपनी है। आज हमने यहाँ पे एक रिक्रूटमेंट ड्राइव किया जिसमें करीब 50 से ज़्यादा बच्चे भागीदार बने और हमारा जो सिलेक्शन हुआ है वो टोटल 37 लोगों का हुआ है, जिसमें से कुछ लोगों को हमने 14 तारीख को ज्वाइनिंग के लिए बोला है और कुछ लोगों को अगले महीने ज्वाइनिंग के लिए बोला है। मैं इनके सब उज्जवल भविष्य की कामना करता हूँ। धन्यवाद।